आज दोस्तों सोमवार है और ये देखो किट्टू कैसे आवाज़ लगा रही है। अब ये कह रही है कि मुझे ऊपर ले ले, गेट खोल दे और मुझे घर पे सोना है। अब बताओ, गोरी उधर सोने के लिए चला। हाँ, ये देखो कैसे बुला रही है। अब ये कह रही है मुझे घर पे ले ले, मुझे सड़क पे नहीं सोना। दिन रात ये घर पे ही रहती है, खाना पीना खाती है, जैसे फैमिली में बच्चा होता है ना, बिल्कुल उस तरह से अपना खेलती है, कूदती है, फिर घर पे आ जाती है, फिर अपना चली जाती है, फिर रात को सोने के लिए आ जाती है। गर्मी हो चाहे सर्दी हो। अब बाहर इतनी ठंडी है, आप देखो कितनी रात हो रही है और सब लोग सो रहे हैं। 12 बज गए हैं और किट्टू मुझे आवाज़ लगाती है कि मेरे को आके लेके जा। और मेरे को अब जाना पड़ेगा इसको लेने के लिए, क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा है। सब जगह देखो सड़क पे पानी है और ठंड में कहाँ सोएगी लड़की। मेरे को लेके आना पड़ेगा इसको घर पे। तो आप देखो मैं कैसे लेके, जैसे ही मैं इसको लिए गेट खोलती फ़ौरन भाग जाती है, सीढ़ियों पे ऊपर चढ़ जाती है। और मैं अब इतनी तेज़ तो नहीं भाग सकती ना, तो ये मेरे को चिढ़ाती है कि देख मैं तो तेरे से पहले पहुँच गई घर पे। 2 फ्लोर ऊपर चढ़ के कितनी सारी सीढ़ियाँ आप देखो। किट्टू मम्मा, किट्टू, हाँ क्या करूँ, आना है? जल्दी बता, फिर मेरे को फाइनल बता, आना है नहीं आना? जल्दी बोलो, आना है? आना है नहीं? देखो अभी क्या बोलेगी। आना है नहीं, जल्दी बोल। मैं नहीं आ रही, फिर बोलेगी तभी लेके आऊँगी। जल्दी बताओ। मम्मा आए? माँ आए? कौन बोला बुला अपनी माँ को? बोल जल्दी बोल, बोल। देखो अभी बोलती है नहीं बोलती, देखो। मैं नहीं आ रही, फिर देखो अभी क्या करेगी किट्टू। देखो देखो, गुड नाइट करो, आई क्लोज कर लो। चलो चलो चुपचाप सो जाओ, आई क्लोज करो। देखो अभी क्या करेगी, आई क्लोज करो किट्टू, आई क्लोज कर लो बेबी। वेके, आई क्लोज करो। देखो कैसे कर रही, आई क्लोज करो, आई क्लोज। देखो कैसे करेगी अभी। नहीं करनी? कहाँ करनी है, कहाँ करनी आई क्लोज? पैर ठंडे हो रहे हैं इसके। बोल जल्दी बोल। वेके, वेके, वेके। कैसे कर? अच्छा अच्छा, आ रही बाबा, आ रही, आ रही मम्मा, आ रही है, आ रही है। आऊँ नहीं आऊँ, जल्दी बता। आऊँ? मम्मा आए? आऊँ नीचे आऊँ? जल्दी बोल, जल्दी बोल ना। मैं जा रही हूँ, फिर मैं जा रही हूँ सोने। 12 बज गए, खड़ी रहूँगी मैं यहाँ बालकनी में ठंड में? मैं नहीं आ रही, फिर नहीं सुनेगी मेरी बात तो। जल्दी बोल, आना है? गुड नाइट, गुड नाइट। आई क्लोज करो, चलो आई क्लोज करो किट्टू। देखो क्या करेगी, जल्दी बोलना। हो आ गया, वॉचमैन आ गया किट्टू, वॉचमैन। जल्दी बता, वॉचमैन आया? जल्दी बोल। मैं जा रही हूँ फिर अंदर, मैं जा रही हूँ। मम्मा जाए? देखो क्या करेगी अभी। क्या हो गया? देखो कैसे देख रही है। क्या हो गया? मम्मा आए? मम्मा आए? जल्दी बता। देखो कैसे बोलती है। ओए वॉचमैन आ गया। ओए, डरती है वॉचमैन से बहुत। किट्टू, देखो कैसे करेगी अभी। किट्टू, कान खड़े हो गए किट्टू के। वॉचमैन आ रहा है, आ गया वॉचमैन, आ गया, आ गया वॉचमैन।
ठंड में ना इसको नींद भी नहीं आ रही, इसको आदत नहीं है बचपन से ना ज़मीन पे सड़क पे सोने की। इसको बहुत सफाई पसंद है किट्टू को। देखो कैसे डर रही है। ओए वॉचमैन आ गया। ओ गॉड, देखो अब ये क्या करेगी। वॉचमैन आ गया है। डरती है वॉचमैन से। ये रोज रात का इसका है, सर्दी गर्मी बरसात। किट्टू कभी बाहर नहीं सोती, रात को घर में ही सोती है। दिन में भी घर में रहती है, रात को भी। बिल्कुल जैसे ब्रांडेड बच्चा होता है ना, ब्रांडेड बच्चे को आप सिर्फ फ्रेश होने के लिए, शुशु पोटी के लिए बाहर लेके जाते हो, किट्टू वैसे ही है। बिल्कुल घर के बच्चों की तरह रहती है। अपना खेलने कूदने के लिए बाहर जाएगी और फिर अपना घर पे आ जाएगी अपने आप। अब बड़ी हो गई है ना, 5 साल की हो रही है, तो ये अपना इंडिपेंडेंट हो गई है। बस इसको जैसे इंसान होते हैं ना, अपना काम के लिए बाहर गए वापस अपने घर आ गए, ऐसे ही किट्टू है। जैसे जॉब के लिए जाते हो तो वापस अपने घर आ जाते हैं। ये देखो कितना डरती है वॉचमैन से। देखो ये देखो कैसे छुप जाएगी। मैं अभी इसको ले आती हूँ ऊपर। वो देखो वॉचमैन आ गया। किट्टू डर रही है वॉचमैन से। ये देखो ये आ गया वॉचमैन। और किट्टू ना इधर छुप गई है वॉचमैन से डर के। जैसे ही वो चला जाएगा ना वॉचमैन, किट्टू फिर से बोलेगी। ये देखो ये आ गई किट्टू वॉचमैन के पीछे। ये देखो कैसे जा रही है। ओह गॉड, ये देखो। वही ओह, वॉचमैन को डरा रही है। वॉचमैन को डरा रही है। मैं लेके आती हूँ इसको, क्योंकि ना फिर ये सारी रात ऐसे रोती रहती है। फिर लेके आती हूँ। ये देखो मैं आ गई हूँ नीचे। अब मैंने गेट खोल दिया। ओए मेरी बच्ची आ गई, मेरी गुड़िया। हाँ चलो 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 चलो। ये देखो कैसे भागी। ये देखो, और अभी रुक के ना मुझे बुलाएगी। ये देखो, देखा। सारे बच्चे सड़क पे सोते हैं, एक किट्टू ही है नखरे वाली बस। इसको लेके मुझे आना पड़ता है रोज रात को। ये देख ले, ये रो रो के कहाँ गई है। इतनी एक्टिंग बाज है ना ये, बहुत बहुत बड़ी ड्रामेबाज है ये। मत लाया करो। क्यों सड़क पे छोड़ दूँ लड़की को मैं अपनी? अच्छा ठंड में मेरी प्यारी बेटी है। अब क्या करना है बालकनी में रात को? चलो दीदी को पढ़ाई करनी है, चलो दीदी का पेपर है, चलो आई क्रॉस करो चलो। ये देखो ये देखो, ये करती सारी रात मस्ती करती है, सारी रात मस्ती करती है। दीदी को पढ़ाएगी ये देखो, ये दीदी को पढ़ाएगी, दीदी को पढ़ाएगी है। दीदी आप क्या ओए राम, चढ़ गई सोफे पे, डांट पड़ेगी। ये देख इसे मेरे साथ। ओ दीदी को पढ़ना है किट्टू। अरे क्या बावली हो गई है तू विक्की। ओ किट्टू नो मस्ती, 1 बज गया है, दीदी को पढ़ना है। चलो आई क्लोज करो अपने बिस्तर पे। अरे इसे क्या हो गया? ओ किट्टू ठंडे बर्फ हो रही है, हाथ भी और कान भी। हो दीदी का पेपर है बेटा, दीदी का पेपर होता है, ट्रेनिंग है दीदी की, ट्रेनिंग। ओए ओए उछल्ले मार रही है, और नीचे कितना रो रही थी अभी। मम्मी आ जाओ, मम्मा आ जाओ। हैं वो वॉचमैन क्या बोलता है, बुला अपनी माँ को। हैं क्या बोलता है? और वॉचमैन के पीछे पीछे जाके उसको बोल रही है, उसको बुली कर रही है वॉचमैन को। चल के सो जाओ, ठीक है? सुबह जल्दी उठ जाइए ना, मैं 4 बजे जगा दूंगी। चलो चलो किट्टू नीचे सो। ये भी पढ़ेगी, किट्टू भी पढ़ेगी। चल सो जा फिर, चल सो जा, सो जा फिर, सो जा। हे भगवान, ओए मेरी गुड़िया।
देख कितने ठंडे हो रहे हैं, हाय, हाथ भी ठंडे ठंडे हो रहे हैं। फाइनली किट्टू आज फिर जीत गई। किट्टू जीत गई, कामयाब हो गई किट्टू घर पे आने में, हैं किट्टू? किट्टू कामयाब हो गई है। बुला अपनी माँ को, आ गई तेरी माँ तुझे लेने, हैं? बिल्कुल घर के बच्चे की तरह है ये अब। खाया पिया, खेलना कूदना, खेलने कूदने में अपना आ गई है, खा पी के अपना। क्या भैया अब बस अब मैं सोऊंगी। किट्टू का घर है किट्टू? सो जा, सो जा, कोई नहीं। भगवान ने हिम्मत दी है तभी तो हम किट्टू को रख लेते हैं, सब बच्चों को करते हैं ये सब, भगवान ने हिम्मत दी है। सो जा, सो जा। लाइट ऑफ कर दो, फिर दीदी कैसे पढ़ेगी? कितना अच्छा लग रहा है उसको।